बंदर का झूला और तोते का राज। एक हरा भरा जंगल था जहाँ बबलू बंदर रहता था। वो दिन भर पेड़ों से झूलता, कलाबाजियाँ खाता और जोर जोर से हंसता रहता। उसी जंगल में एक समझदार तोता रहता था जिसका नाम था टिटू। टिटू हमेशा किताबें पढ़ता रहता और बाकी जानवर उसे बड़ा बोरिंग कहते थे। एक दिन बबलू झूला झूलते झूलते बोला, अरे टिटू, बस किताबें ही पढ़ेगा, जरा आकर मस्ती भी कर। टिटू मुस्कुराया और बोला, कभी कभी खेलना अच्छा होता है, लेकिन ज्ञान जिंदगी भी बचा सकता है। बबलू हंसने लगा, हाँ हाँ, ज्ञान मेरे झूले को तो नहीं बचा सकता। अगले दिन जंगल में तेज आंधी आई और बबलू का पसंदीदा झूला पेड़ गिरने वाला था। बबलू घबरा गया, अरे मेरा झूला, अब क्या होगा? तभी टिटू उड़कर आया और बोला, इसे बचाने का एक ही तरीका है, सब जानवरों को इकट्ठा करो और मिलकर इस पेड़ को सहारा दो। टिटू ने एक शानदार प्लान बनाया। भालू ने धक्का दिया, हाथी ने पेड़ को संभाला और बबलू ने रस्सी से पेड़ को बांध दिया। आखिरकार पेड़ बच गया। बबलू हैरान रह गया और बोला, टिटू भाई, तुम तो सच्चे हीरो निकले। टिटू हंसते हुए बोला, जब दोस्ती और बुद्धि मिल जाए तो कोई भी मुश्किल आसान हो जाती है। सीख, दोस्ती में मस्ती जरूरी है, लेकिन अक्ल हमेशा काम आती है।